कैसे पता कैसे चलेगा ये? दुनिया से तारी भाई सागम चलो हो गया। वॉक करो breathtaking. You can see the view. It's like landing on the building. It feels very nice. Everyone should try whenever they are coming to Manali or Kullu. They should try this adventure for sure. बहुत मजा आता है भाई.
थोड़ी सी फटती है भाई, उसमें तो थोड़ा फिर बनेगा ही। ले लो। पकड़ना किधर है मुझे बताओ। पकड़ो, कैमरा ऐसे रखना, वीडियो अच्छा आना चाहिए, ठीक है। मुझे कहाँ पे पकड़ना है? Now we are doing stunt। जय गजानन। नहीं भाई, नहीं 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 दोस्त, नहीं ना दोस्त, नहीं। नहीं भाई नहीं, प्लीज अभी नहीं, ज्यादा हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। नहीं। Oh no, fuck! हो गया ना? नहीं, मैं मादरचोद नहीं हूँ। बस भाई अब मत करा। हाँ? भाई अभी मत कराओ यार प्लीज। भाई साहब। Oh my gosh! Woohoo! Fuck! Fuck! You could have seen my expressions. Damn it! Woohoo! More 10 minutes like this, I would have died. Damn it! Woohoo! Finally, we have landed. ओके भैया, मजा आया।